अभी मैम आपका फ़ोन बज रहा है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। हेलो पूर्वी मैम, आपके चाहने वाले आपको कब से कॉल कर रहे हैं। किसी को कुछ पर्सनल बात करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो पूर्वी मैम, कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। पूर्वी मैम, आप कहाँ पर बिज़ी हो, आप क्या कर रहे हो। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो पूर्वी मैम, प्लीज़ पिक अप द कॉल।